الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله Viewers of Madani Channel, once again, you are welcome in program Forecast. Aap sabko khush aamdeed. Imam Sakhawi ki kitab hai Al-Qawlul Badi'i, Durood-e-Pak ke bayan mein. Isme aapne ek bahut pyari riwayat, Imam Ibn Imam, yani ke Imam Hasan bin Ali radiyallahu ta'ala anhuma se riwayat ki hai, کہ اللہ کے آخری نبی صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے کچھ یوں ارشاد فرمایا حیثما کنتم فصلوا علیہ تم جہاں کہیں بھی ہو مجھ پر درود پڑھو فَإِنَّا صَلَاتَكُمْ تَبْلُغُنِي کہ بے شک تمہارا درود مجھ تک پہنچتا ہے He wants us to remember him everywhere تو پھر کیوں نہ ہم انہیں یاد کریں اور یاد کرنے کا بہترین طریقہ کیا ہے رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم پر درود و سلام پیش کرنا آئیے درود پاک پڑھتے ہیں صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم ناظرین You are watching Forecast What is forecast? Kya hai ye forecast? Actually, this is an alert to prevent us from some possible danger. Koi khatra hai, kuch anhoni hone wali hai. Usse bachane ke liye forecast di jati hai. Aam taur pe weather forecast bataya jata hai. Mausam ka haal aap sunte hain. کہ موسم اس ریجن کے اندر ایسا ہوگا بارش ہوگی گرمی ہوگی اللہ تعالی ہم سب کو محفوظ رکھے کوئی طوفان ہو اس کے بارے میں فورکاسٹ دی جاتی ہے بٹ واٹ سو ایور اٹ از جو کوئی بھی فورکاسٹ ہو دیٹ از ناٹ کنفرمڈ دیٹ از اسمپشن بیسڈ ایک کیلکولیشن ہوتی ہے حالات دیکھے جاتے ہیں اس کی بنا پر پریڈکشنز کی جاتی ہیں Sometimes it happen accordingly and sometimes it does not. Aisa hi hai na? Lekin, mere aur aapke aqa sallallahu ta'ala alayhi wa alihi wa sallam ne jo hame qiyamat qaim hone se pehle is ummat ke bare mein halaat bataye ki this will happen, that will happen, ye burai hogi, ye halaat honge, وہ assumption based نہیں ہے وہ اندازہ نہیں ہے rather that is confirmed 100% confirmed بہت سی باتیں ان میں سے ہو چکی جو تاریخ میں موجود ہیں بہت سی ہو رہی ہیں جو ہم دیکھ رہے ہیں اور بہت سی ہوں گی کہ دنیاوی معاملات میں جو ہمیں forecast ملتی ہے ہمیں کوئی خطرہ بتایا جاتا ہے تو ہم alert ہو جاتے ہیں ہم پریکاشنز لیتے ہیں ہم احتیاطی تدابیر اختیار کرتے ہیں لیکن حضور پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم جو یقینی خبریں دے چکے یہ ہوگا ایسے حالات ہوں گے ان کے بارے میں گویا کہ ہمارا انداز ایسا ہے کہ وی ڈونٹ مائنڈ معاذ اللہ جبکہ ہمارا یہ ایمان ہے کہ حضور نے جو فرما دیا دیٹ از سرٹنلی ٹو ہیپن آج آپ کے سامنے جو روایت میں شیئر کرنے جا رہا ہوں جس میں حضور پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے اپنی امت کے حالات کو بیان فرمایا ہے اس کا تعلق ڈائریکٹلی میری آپ کی زندگی سے متعلق ہے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ حدیث پاک روایت کرتے ہیں قال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم والذي نفسي بيده اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا
उस ज़ात की कसम जिसके कब्ज़े कुदरत में मेरी जान है, लयातियन्ना अलन्नासी ज़मानुन, अ टाइम विल कम ऑन पीपल, लोगों पर एक ऐसा ज़माना आएगा, ला यदरिल क़ातिलु फ़ी अय्यि शैइन क़तला, कि कातिल को मालूम नहीं होगा कि उसने किस बिना पर कत्ल किया है, वला यदरिल मक्तूलु अला अय्यि शैइन क़तला, और ना ही मक्तूल को मालूम होगा कि उसे किस वजह से कत्ल किया गया है। 1400 साल पहले हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये इरशाद फरमा रहे हैं, और आज के हालात देखिए कि दुनिया में जहां कत्लो गारत गरी है, इंसान के खून का प्यासा है, सैकड़ों लोग रोज़ मारे जा रहे हैं, हम देखते हैं कि ना मारने वाले को मालूम कि वो क्यों मार रहा है, और ना मरने वाले को मालूम कि वो क्यों मर रहा है। ये अलमिया है हमारा नाजरीन, इंसान की जान बहुत कीमती है, और इंसान की जान लेना, कत्ल करना, ये बहुत बड़ा जुर्म है। अल्लाह पाक जल्ला शानुहु कुरान पाक के अंदर कत्ल करने से मुतालिक कुछ यूँ इरशाद फरमाता है, फरमाया वमन यक्तुल मुमिनन मुतअम्मिदन, और जो कोई मुसलमान को जानबूझकर कत्ल करे, डेलिब्रेटली, इंटेंशनली, फरमाया फजज़ाउहु जहन्नम खालिदन फीहा, तो उसका बदला जहन्नम है कि मुद्दतों उसमें रहे। मुद्दतों, कितना लंबा अरसा अल्लाह ही जाने। वग़ादिबल्लाहु अलैहि, फरमाया और अल्लाह ने उस पर गज़ब किया, किस पर, कि जिसने किसी मुसलमान को जानबूझकर कत्ल किया। वलअनहू, और उस पर अल्लाह ने लानत की। वअअद्दा लहू अज़ाबन अज़ीमा, और उसके लिए तैयार रखा बड़ा अज़ाब। जिस अज़ाब को अल्लाह बड़ा कहे, वो किस कदर बड़ा अज़ाब होगा। अलियाज़ु बिल्लाहि तआला, अल्लाह ताला मुझे आपको अपनी नाराज़गी, अपने गज़ब और अपने अज़ाब से महफूज रखे। तो नाज़रीन, इंसान की जान लेना बहुत बड़ा जुर्म है, बहुत बड़ा गुनाह है, कबीरा गुनाह है, लेकिन माज़ अल्लाह आज के दौर में इंसान चंद पैसों की खातिर, छोटे छोटे मफादात की खातिर, अपनी सो कॉल्ड ईगो की खातिर दूसरे इंसान की जान ले लेता है। आए दिन आप सुनते हैं, दोस्त ने गुस्से में आकर दोस्त की जान ले ली, चंद पैसों के झगड़े की वजह से एक शख्स ने दूसरे को कत्ल कर लिया, ज़मीन के झगड़े की वजह से फलां जगह पर इतने कत्ल हो गए, हत्ता के माज़ अल्लाह ये खबरें आती हैं कि बेटे ने बाप को कत्ल कर दिया, माँ को कत्ल कर दिया, बाप ने औलाद को कत्ल कर दिया। ये क्या है? ये नफ्से अम्मारा और शैतान का इंसान को वरगलाना है कि वो इंसान को इस हद तक वरगला देते हैं, उसके इमोशंस को इतना ट्रिगर कर दिया जाता है कि वो खुद पर कंट्रोल खो बैठता है। आप अगर कभी किसी जेल में जाएं और जो कातिल हैं उनका इंटरव्यू करें, उनसे मालूमात करें कि व्हाई डिड यू किल अ पर्सन, क्यों तुमने कत्ल कर दिया, तो मोस्ट ऑफ देम वुड रिप्लाई यू, वुड टेल यू, जो आपको आंसर देंगे वो ये होगा कि वी कुड नॉट कंट्रोल आवर इमोशंस, वी कुड नॉट कंट्रोल आवर एंगर, हम अपने गुस्से पर काबू नहीं रख सके थे। जी हाँ, गुस्सा ये वो चीज़ है जो इंसान को खुद को भुला देता है, और वो इस बात तक को भूल जाता है कि वो क्या कर रहा है, उसके सामने कौन है, और जो वो स्टेप लेने जा रहा है उसका रिजल्ट क्या आएगा।
और जब आप खुद पर कंट्रोल नहीं रखते तो जहां फिर आप अपना नुकसान करते हैं वहीं आप दूसरे की भी दुनिया उजाड़ देते हैं, दूसरे का भी नुकसान करते हैं। ताकतवर वो नहीं जो पहलवान हो दूसरे को पिछाड़ दे। जबकि हुजूर क्या पैमाना बता रहे हैं, आप फरमाते हैं बल्कि ताकतवर वो है जो गुस्से के वक्त अपने आप को काबू में रखे। जी हाँ, यहीं से असल ब्रेवरी पता चलती है, हाउ मच ब्रेव यू आर। आप ब्रेव हैं या नहीं इसको अगर टेस्ट करना चाहते हैं तो फिर जब गुस्सा आए उस वक्त अपनी हालत देख लीजिए, अपने इमोशंस देख लीजिए कि कहीं उस वक्त आप अपने इमोशंस की वजह से, अपने गुस्से की वजह से अपनी ज़बान पर, अपने हाथ पर कंट्रोल रखते हैं या खो बैठते हैं। अगर आपको ख़ुद पर कंट्रोल है, आपको अल्लाह का खौफ है और आप खामोश रहते हैं, देन कॉन्ग्रेचुलेशन, फिर आप मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं कि हदीस की रोशनी में आप पहलवान हैं। यस यू आर। हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वालैहि वसल्लम ने कुछ यूँ बयान किया कि अल्लाह इरशाद फरमाता है, जो अपने गुस्से में मुझे याद रखेगा मैं उसे अपने जलाल के वक्त याद रखूँगा। अल्लाहु अकबर। सामने वाले को सुना सकता है, उसकी पकड़ कर सकता है, उसको डांट सकता है, लेकिन खुद पर कंट्रोल रखे हुए। फरमाया और हलाक यानी के अजाब होने वालों के साथ उसे हलाक ना करूँगा, उसे अजाब ना दूँगा। कत्ल किसी की जान लेना, आप जानते हैं यही वो जुर्म है जो इस ज़मीन पर सबसे पहले किया गया था। जी हाँ, हज़रत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के बेटे काबील ने अपने भाई हाबील को कत्ल किया था और आइंदा क़्यामत तक अब जितने भी कत्ल होंगे उन सब का गुनाह, जहाँ हर कातिल को अपने कत्ल का गुनाह मिलेगा वहीं उनके कत्लों और उनके इस गुनाह का गुनाह काबील को भी मिलेगा क्योंकि उसने इस गुनाह का आगाज़ किया था। काबील ने हसद की वजह से, अपने भाई से हसद करते हुए उनकी जान ले ली, उनको कत्ल कर लिया। और हसद ये ऐसा गुनाह है जो इंसान को बहुत सारे दूसरे गुनाहों में मुब्तला कर देता है। बेसिकली अगर हसद को आप समझना चाहते हैं तो हसद क्या है, जिसके बारे में अल्लाह ताला ने कुरान में कुछ यूँ भी इरशाद फरमाया, अम यहसुदूना अन्नास अला मा आताहुमुल्लाह मिन फ़ज़लिह, या वो लोगों से हसद करते हैं उस पर जो अल्लाह ने उन्हें अपने फ़ज़ल से दिया। जो हसद करने वाला शख्स होता है, जो जालिस शख्स होता है, गोया के वो अल्लाह पर एतराज़ कर रहा होता है कि अल्लाह ने उसको क्यों दिया, उसको क्यों नवाज़ा, मुझे क्यों महरूम रखा। और इस जलन में वो इतना बढ़ जाता है कि वो किसी की जान लेने पर राज़ी हो जाता है और जान तक ले लेता है। ये हसद ही है जिसके बारे में मेरे और आपके आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने कुछ यूँ इरशाद फरमाया था कि हसद नेकियों को इस तरह खा जाता है जिस तरह आग खुश्क लकड़ी को। हमें इस बीमारी को समझना चाहिए और अपना जायज़ा लेना चाहिए, अपना एहतिसाब करना चाहिए कि कहीं हमारे अंदर ये बड़ा गुनाह हसद तो नहीं, कहीं हम अपने किसी भाई बहन को मिलने वाले किसी फ़ज़ल, किसी नेमत, किसी बाउंटी की वजह से उससे हसद तो नहीं कर रहे। हमें अल्लाह पर भरोसा करना चाहिए और अल्लाह से दुआ करनी चाहिए कि या बारी ताला जो नेमत तूने अपने इस बंदे को अता फरमाई है
इसमें इसके लिए बरकत अता फरमा और मुझे भी अता फरमा, अब ये हसद नहीं रहेगा। नाज़रीन, जहाँ मेरी आपकी एक इंसान की जान कीमती है, वहीं जान के साथ साथ इस्लाम हमें ये सिखाता है कि उसकी इज़्ज़त भी कीमती है। जी हाँ, जैसे आपकी जान की वैल्यू है, वैसे ही आपकी इज़्ज़त की भी वैल्यू है। इट इज़ ऑल्सो वेरी प्रीशियस, इट इज़ ऑल्सो अ गिफ्ट ऑफ अल्लाह। बल्कि यहाँ तक फरमाया गया कि मुसलमान की हुर्मत, मुसलमान की इज़्ज़त काबे की हुर्मत से बढ़कर है। इससे अंदाज़ा लगाइए कि इस्लाम ने आपकी इज़्ज़त को, आपकी हुर्मत को कितनी इम्पोर्टेंस दी है। अब सवाल ये पैदा होता है कि इस्लाम तो मेरी आपकी इज़्ज़त की हिफाजत कर रहा है, उसकी इम्पोर्टेंस बता रहा है, क्या मैं और आप भी ख़ुद अपनी इज़्ज़त को वैल्यू देते हैं, उसकी इम्पोर्टेंस समझते हैं और उसकी हिफाजत करते हैं? जहाँ मुझे अपनी और दूसरे की जान की हिफाजत करनी है, वहीं मुझे अपनी और दूसरे मुसलमान भाई की इज़्ज़त की भी हिफाजत करनी है। हम देखते हैं कि हमारी बहुत सारी गैदरिंग्स, फ्रेंड सर्कल ऐसा है जहाँ इज़्ज़त को कोई अहमियत नहीं दी जाती। वहाँ दोस्ती यारी में, फ्रैंकनेस के अंदर, बेतकल्लुफी के अंदर एक दूसरे की इज़्ज़त उछाली जाती है, एक दूसरे की इज़्ज़त पामाल की जाती है, एक दूसरे पर हूटिंग की जाती है, गालम गलोच की जाती है, और उसको नॉर्मल लिया जाता है, बल्कि दोस्ती का तकाजा समझा जाता है। ऐसा नहीं होना चाहिए। जहाँ इंसान की जान अल्लाह की दी हुई नेमत है, अमानत है, वहीं इंसान की इज़्ज़त भी अल्लाह की दी हुई नेमत है और अमानत है, हमें उसकी हिफाजत करनी है। ऐसा फ्रेंड सर्कल, ऐसी गैदरिंग जहाँ आपकी इज़्ज़त की हिफाजत नहीं है, वहाँ हमें नहीं बैठना चाहिए। हमें ऐसों के साथ बैठना चाहिए जो अपनी इज़्ज़त की भी ख्याल रखते हैं और दूसरों की इज़्ज़त की भी फ़िक्र करते हैं, कदर करते हैं। और ये कहाँ मुयस्सर होता है? जहाँ खौफे खुदा वाले लोग होते हैं, जिनके दिलों में तकवा होता है, जो कोई बात कहने से पहले सोचते हैं कि मेरी इस बात कहने में सामने वाले को कोई नुकसान तो नहीं होगा, वो उसके इमोशंस, उसकी फीलिंग्स हर्ट तो नहीं होंगी। हमारी गैदरिंग भी ऐसे ही लोगों के साथ होनी चाहिए कि जो अल्लाह का खौफ रखते हों। अब आप सोचिए कि बुजुर्गाने दीन सेल्फ कंट्रोल पर क्यों इतना ज़ोर देते हैं, क्यों इतना फोकस करते हैं कि वी आर सपोज टू हैव सेल्फ कंट्रोल। हमें अपने ऊपर कंट्रोल होना चाहिए, अपने इमोशंस पर, अपने आमाल पर। इस वजह से कि जब बंदा खुद पर कंट्रोल खो बैठता है, तो फिर वो अपना भी नुकसान करता है, दूसरे का भी नुकसान करता है। सेल्फ कंट्रोल इज़ मस्ट, इट इज़ नेसेसरी। आपने सुना होगा कि कहा जाता है, इफ़ यू कैन नॉट कंट्रोल योर सेल्फ, यू कैन नॉट कंट्रोल अदर्स। इफ़ यू कैन नॉट विन योर सेल्फ, यू कैन नॉट विन द वर्ल्ड। जी हाँ, अगर आप खुद को, अपने इमोशंस को कंट्रोल नहीं कर सकते, तो फिर आप दूसरे को कैसे कंट्रोल कर सकते हैं? नहीं कर सकते। सबसे पहले खुद को, अपने इमोशंस को कंट्रोल करना ये ज़रूरी है। और ये कब आएगा? ये जब आएगा जब हमें ऐसे माहिर बुजुर्गाने दीन की सोहबत मुयस्सर होगी कि जिन्होंने अपने ऊपर कंट्रोल सीख रखा है, जिनको ख़ुद पर कंट्रोल करना आता है। जब हम उनकी तरबियत में, उनकी सोहबत में रहेंगे, तो अल्लाह के फ़जल से प्रैक्टिस के साथ मुझे और आपको भी खुद पर कंट्रोल आ जाएगा। बिहम्दिल्लाह ताला, दावत इस्लामी का प्यारा माहौल आपको ऐसे मिलेगा कि जहाँ इज़्ज़तों की हिफाजत भी की जाती है,
ایک دوسرے کو عزت دی بھی جاتی ہے بلکہ بہت سارے آپ کو اس پیارے ماحول میں ایسے لوگ ملیں گے کہ کل تک جن کی عزت نہیں تھی، کل تک جو دوسروں کی عزتیں اچھالتے تھے، آج وہ اللہ کے فضل سے خود بھی باعزت ہیں اور دوسروں کی عزت کرنے والے بھی ہیں۔ ہمیں چاہیے کہ ہم خود کو، اپنے گھر والوں کو، اپنے بچوں کو اس پیارے ماحول سے وابستہ رکھیں تاکہ ہماری عزت، ہماری جان اور سامنے والے دوسرے مسلمان بھائی کی عزت اور جان کی ویلیو، قدر معلوم ہو اور ہم ایک دوسرے کا تحفظ کر سکیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے آپ کو یوں ہی رسول کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی احادیث کو سن کر، اس میں غور و فکر کر کے، اور حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم ہمیں جیسا دیکھنا چاہتے ہیں اور آپ نے ہمیں جو تعلیمات دی ہیں اس کے مطابق زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ انشاءاللہ العزیز ایک نئے ایپیسوڈ کے ساتھ، ایک نئی حدیث کے ساتھ، ایک نئے میسج کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے۔ جب تک کے لیے اجازت دیجئے۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔